रुक जा रे। कहाँ दिखा, कहाँ दिखा? हाँ हाँ, क्या बात कर रहे हैं? हाँ क्या? अरे वो बूढ़ा है, बूढ़े का दिल रख लेना पड़ता कभी कभी, समझा क्या? हाँ वही तो। अभी क्या है, ये दिल रख लेना पड़ता है यार बूढ़े पाड्डों का। स्पीड नहीं, रेती ज़्यादा है, रेती ज़्यादा है उसके वजह से। हाँ हाँ, रुक गया हो जगह की जगह। एक मिनट हाँ। ये देखा है कितनी इसमें ये है। हाँ हाँ, बैठे क्या? बैठ बैठ, तेरे को लगा होगा नहीं ना? नहीं भाई का पॉइंट गया ना। हाँ हाँ, चलो। वो पत्थर रहता ना तो जोर से लगता था बहुत। वो रेती थी ना करके लगा नहीं। साला ये बैग दे देना था मास्टर के पास। नहीं अभी लेकिन अभी नहीं दे पाता था अभी, क्योंकि हाँ हाँ कहाँ पे? यहाँ से क्या? हाँ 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 ठीक है। ये टन बज रहा है यार। टन बज रहा है उसका। रहती है वहाँ पे, वजनदार गाड़ी निकल जाती है वहाँ से, मालूम है? ये अपनी क्या डंगरी गाड़ी है ना, वो वजन पड़ता नहीं उसके ऊपर उतना। नहीं ग्रिप, वो चक्के की ग्रिप वहाँ वैसे भी चाहिए, रेती पे मिलना ही नहीं है। ये डालना पड़ेगा चैनल पे गिरा गिरा वाला। नहीं हंसते, उल्टा वो मज़े से देख, मज़े से, हाँ मज़े से देखते हैं। बस रिकॉर्ड होने को ना, जब जैसा नहीं कौन सा? हाँ नहीं, वो रिकॉर्डिंग तूने चालू थी क्या वो टाइम पे? हाँ हाँ बराबर। ये ले लेते क्या पहले कमला का? हाँ ये ले लेते क्या, फिर उधर जाते, उधर से फिर ऊपर के ऊपर निकल जाएंगे। और क्या? वहीं गाड़ी खड़ी करने लगा कमला पर, मिली उसको, ये ट्रैक्स के पास में।